आज हम बनाएंगे गाजर का हलवा। कद्दूकस की हुई गाजरों में डालें देसी घी और फिर उसे अच्छे से मिला लें। 1.5 मिनट उसे माइक्रोवेव करने के बाद बाहर निकालें। एक बार उसे फिर से अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे दोबारा माइक्रोवेव में रखेंगे। माइक्रोवेव बंद करें। 2 मिनट माइक्रोवेव सेट करें। 2 मिनट हो गए हैं। मिला लेंगे। एक बार हम इसको फिर से 2 मिनट के लिए करेंगे। फिर से इसे अच्छे से मिलाएं। नए फ्रिज में से दूध निकालें। फ्रिज वापस बंद करें। चीनी, दूध और चीनी को अच्छे से मिलाएं। देखो एक बार हमने फिर से इसमें रख दिया है। अब 18 मिनट पे कर दो। 18 मिनट पे तो अपनी की डिमांड 18 मिनट की थी, लेकिन हमने सिर्फ 12 मिनट करेंगे। थोड़ा और देसी घी डालें, फिर उसे मिलाएं। पाँच मिनट के लिए और कर देते हैं। 5 मिनट के लिए पीस पकाएं। गाजर का हलवा तैयार पाएं। इसे जैसी मर्जी शेप में लाएं और मज़े से खाएं।